undergoes the dormancy period, that is it undergoes the resting phase till the time जब तक इसके पास endosperm जो है वो तैयार नहीं हो जाता. तो कल हमने क्या किया था, double fertilization study किया था. Along with that we also studied कि जब zygote बनेगा उसके बाद वो तब तक के लिए silent phase पे चला जाता है, resting phase पे चला जाता है जब तक के लिए endosperm तैयार नहीं होता. और endosperm जब तैयार होगा, that is by any of the three methods जो हमने पढ़े हुए हैं, that is a cellular method, nuclear method as well as the hilobial method which is a mixture of the two. ठीक है, तो इनमें से किसी भी मेथड के साथ अगर वो डेवलप होता है, एंडोस्पर्म बनता है, एंडोस्पर्म फर्दर हैज टू फीड द एम्ब्रियो ओनली. ठीक है, द डेवलपिंग जायगोट, दैट इज फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द एम्ब्रियो, नॉट द एम्ब्रियो. एंडोस्पर्म फीड्स द डेवलपिंग जायगोट फॉर द फॉर्मेशन ऑफ द फर्दर एम्ब्रियो. ओके, नाउ व्हेन द दिस फॉर्मेशन ऑफ द एम्ब्रियो दैट स्टार्ट्स, जब एम्ब्रियो की फॉर्मेशन स्टार्ट होनी है, how it takes place, this is after the fertilization, post fertilization change number 1, when the zygote has been formed. The zygote which was formed, that was a single cell structure within the embryo sac. You remember kal humne structure padha tha, to usme humne kiya that there is a formation of the zygote which is because of the fusion of the male and the female gamete, right? This zygote which is now a diploid structure will not undergo the meiosis division now. अब इसके बाद ये वापस meiosis division, meiotic divisions नहीं करेगा. This is to undergo the mitotic divisions, leading to the formation of the two cells. सबसे पहले यहाँ पे दो cells बनेंगे. One is the basal cell and one is the terminal cell. Basal cell, as the name says, base पे होना चाहिए. But ये basal cell ऊपर वाला है, ठीक है? So this is the basal cell and this is the terminal cell. Basal cell and terminal cell, the cells they are signified because of their functions. Then this is the terminal cell. ठीक है, now in this the basal cell will be just you can say producing out the suspensor and the ostorrhea, whereas the embryo which is to be formed, जो embryo बनेगा zygotic divisions के साथ, that will be formed by the terminal cell only, right? How this goes, that is the basal cell, this is the टर्मिनल सेल, राइट? दिस इज अ टर्मिनल सेल, वन सिंगल सेल, उसके बाद डिवीजन हो गया, सो इट इज फॉर्मिंग द टू सेल्ड प्रो एम्ब्रियो. दिस इज अ टू सेल्ड प्रो एम्ब्रियो, राइट? इन द फॉर्मेशन ऑफ द एम्ब्रियो, सो दिस इज द फर्स्ट स्टेज ऑफ द टू सेल्ड प्रो एम्ब्रियो, दैट इज बिफोर एम्ब्रियो देयर इज अ स्ट्रक्चर कॉल्ड एज अ प्रो एम्ब्रियो. ठीक है, above this there will be the numerous cells which are going to be arranged as in the form of a, you can say, stalk like structure like this. These are the cells that which are numerous in number, that is counting badhta jayega jaise jaise division hota rehta hai. And jo later cell hai, ye wala basal cell hai jo, that is further acting as a big cell, that is a haustoria. theek hai, so these are all forming the, ye jo stalk like structure bana hai, this hole is called as a suspensor. And further this top cell, ye wala jo hame pura nazar aa raha hai big cell, this acts as a haustoria. The haustoria and the suspensor, they are to fetch out the nourishment. theek hai, when the nourishment has to be fetched out, it is because of this rounded part, globular part, that is acting as a haustoria. And the whole stalk or the arm like that structure is called as a suspensor. So this catches out or fetches out all the nourishment from the surrounding and further supplies it to the developing embryo, right? This two cell stage, after this here will be suspensor, to badhta hi jayega haustoria as such, typical cell jo upar hai, that is for the fetching of the food or the nourishment, ye waise hi rahega. Suspensor cells add on hote rahenge, theek hai, ye elongate hota jayega. Plus ab changes yahan pe pro embryo mein kya aayengi, this pro embryo that undergoes the development further, undergoes the cleavages further from the two cells, it cuts off the more two cells, that is the four cell stage, then it starts cutting off the cells towards the later sides taki ye covering bana sake. theek hai, so is tarah se ye cells jo hai wo taiyar hote jayenge, that is more count of the cells is added and 2 se 4, 4 se 8, 8 se 16, is tarah se cells bante jayenge. एंड दिस इज आउटर बाउंड्री, ये देखो आउटर बाउंड्री, आउटर कवरिंग बननी शुरू हो गई है सेल्स की क्लीवेज से. ठीक है, तो यहाँ पे एक सेल जो बिल्कुल इसके साथ जुड़ा हुआ है,
यानी एम्ब्रियो के साथ, दैट विल बी एक्टिंग एज अ हाइपोफाइसिस। ठीक है, रूट पार्ट्स विल बी प्रोड्यूस टुवर्ड्स दिस सेल। ठीक है, रूटी जो रेडिकल के जो पोर्शंस, जो पार्ट्स बने, सेल्स बने, वो इसकी तरफ बनेंगे। सो दिस इज कॉल्ड एज अ हाइपोफाइसिस, दिस सेल इज कॉल्ड एज हाइपोफाइसिस, एंड दिस होल स्ट्रक्चर दैट इज हैविंग न्यूमरस ऑफ द सेल्स बट राउंडेड, दैट फॉर्म्स द फर्स्ट स्टेज ऑफ द एम्ब्रियो विच इज कॉल्ड एज अ ग्लोबुलर एम्ब्रियो। ठीक है, ग्लोबुलर एम्ब्रियो, दिस एम्ब्रियो दैट इज नाउ द फर्स्ट फॉर्म्ड टाइप ऑफ एन एम्ब्रियो विच इज फर्दर ओनली टू बी मॉडिफाइड इन द शेप एंड एडिंग ऑन मोर सेल्स। तो ये सेल्स का स्ट्रक्चर जो पहला बना, ये जायगोट से अलग बना था तो प्रो एम्ब्रियो लिखा था, तो ट्रू एम्ब्रियो जो स्टार्ट हो गया वो यहां से हो गया, दैट इज ग्लोबुलर एम्ब्रियो इज द फर्स्ट स्टेज ऑफ द एम्ब्रियो डेवलपमेंट। दिस इज हाइपोफाइसिस, अबव दिस एज सच जैसे मैंने पहले बताया कि सस्पेंसर है, उसके सेल्स एड होते जाएंगे एंड this will be elongating further and this will be elongating and at the tip again it will be having the haustorial projection. theek hai, clear? so this is the first stage of the embryo. before this there is a pro embryo and before this there is a cleavage differentiation from the zygote. got it? kyunki beta ab aapko yahan pe questions aane hain mcqs, so everything is very important. everything means you should know that what is the structure, how it is formed, from where it is formed, what was the previous cell from where it is formed, what was the previous stage or the cell division which was involved in the formation of this. aisi cheeze aapse puchi jani hai. theek hai, to ye aapke questions hone wale hain. further ab kya hoga, ab fir se globular embryo ke andar changes kya aayenge. this is going to take the shape of the heart. theek hai, heart ka shape lega. ab ye heart shape embryo banega, that is a second phase heart shaped embryo. so this is a second shape of the embryo, heart shaped embryo, right? because here it has to differentiate the two of the cotyledons. theek hai, do cotyledons ko differentiate karna hai. so how it looks like, this is the heart shaped structure. haustoria available honge yahan pe. theek hai, these are the cells having the haustoria and the heart shaped structure. ye globular hai abhi tak, और जब इसमें सेल्स की डिफरेंशिएशन इस तरह से हो जाएगी कि दैट इट प्रोड्यूसेस द स्ट्रक्चर लाइक दिस, सो दिस इज अ हार्ट शेप स्ट्रक्चर. ठीक है, द हार्ट शेप स्ट्रक्चर इन विच द सेल्स ऑफ द रूट कॉर्टेक्स एंड द रूट इनिशियल्स, दे आर ऑल डिफरेंशिएटेड एट दिस एंड. ठीक है, तो ये जो सेल्स बने हैं, ये रूट के सेल्स, रेडिकल के सेल्स, रूट कॉर्टेक्स, रूट इनिशियल्स, ये हम लिख सकते हैं यहाँ पे. दीज आर ऑल एट द बेस ऑफ द सस्पेंसर, the root initials are produced. ठीक है, बाकी सारा अभी भी undifferentiated ground tissue, क्योंकि अभी इसमें प्रिम्यूल और cotyledons को अलग होना है. सिर्फ अभी तक रूटी पार्ट, ये सिर्फ रूट सेल्स अलग किए हैं हमने, तो रूट सेल्स अलग हो गए, सिर्फ रूट पोर्शन अलग हो गया इसका. सो दिस इज द सेल्स ऑफ द एम्ब्रियो स्टिल टू बी डिफरेंशिएटेड इंटू द प्रिम्यूल एज वेल एज द cotyledons. otherwise projecting out these two extensions, they will be acting as the cotyledons. ye understood hai, kyunki abhi isme differentiate nahi hua hai plumule kahan pe hai, cotyledon kahan pe, par ye jo projections bani hai, ye jo do arms like structures ban gaye hain, do cots represent kar rahe hain. so these are the cotyledons. theek hai, dicotyledony condition ban rahi hai. so these are cotyledons. theek hai, differentiated in the form of the heart, heart shaped structures बना रही है. और इसके ऊपर वैसे ही फिर से suspensor and haustoria, they are continued. ठीक है, that is to fetch the nourishment again. After the heart shape, there is a torpedo shaped structure, that is a torpedo embryo, that is not there included in your book, so you leave it. And final there is also an adult. ठीक है, torpedo और heart shape में क्या है, हार्ट शेप में बेंट थोड़ा छोटा है और टॉपिडो में थोड़ा सा ज्यादा बड़ा है. ठीक है, एंड देयर इज आल्सो अ डिफरेंशिएशन ऑफ द प्रिम्यूल, प्रिम्यूल भी डिफरेंशिएट हो जाते हैं सेल्स. एंड इन द फाइनल एडल्ट ऑर्गेनिज्म, या एडल्ट जो हमारे पास एम्ब्रियो बन जाता है, ऑर्गेनिज्म नहीं बना अभी, जो एडल्ट या मेच्योर एम्ब्रियो तैयार हो गया, इसके अंदर प्रिम्यूल की प्रॉपर जो जगह है वो तैयार हो जाएगी, प्रॉपर डिफरेंशिएशन जो है वो रेडी हो जाएगी, तैयार हो जाएगी. हाउ इट इज मेड,
In your books, we have the structure like this, that is of a dicotyledon plant. So these are the two cords, right? The two cotyledons, right? Then there is the extension along with the plumular region. And this is the root portion or the root initials with a root cap over here. ठीक है, so ये इस तरह से structure है. Otherwise, अगर हम दूसरा तरह का structure बनाए तो that is also possibly. ये plumule region है, इसको label कर दीजिए. This has been differentiated forming the plumule, the root cap, root initials. These are the root initials, that is not the initials, sorry. Now initials होते हैं जो पहले cells बनते हैं जिन्होंने आगे further root के parts बनाने हैं. ठीक है, so these are the root cells or the radical. You can say radical present है यहाँ पे. These two represents the cotyledons. ये दोनों cotyledons represent कर रही हैं. And amongst in between there is a plumule. ठीक है, and above it as such, जैसे ये structure था तो ऐसे ही यहाँ पे इसमें suspensor और hostolia अभी भी joint जो हैं वो साथ में रहेंगे till the time it has to receive the nourishment. And when the nourishment will be surrounding से नहीं, अभी अपनी cotyledon से लेनी शुरू कर देगा. यानी कि जब भी seed का dormancy period आता है, हम सीड सो करते हैं सॉइल के अंदर, उस टाइम पे कॉटिलेडन्स जो हैं वो अपने एम्ब्रियोस को, रेडिकल को, प्लिम्यूल को, इन चीजों को नरिशमेंट प्रोवाइड करना शुरू कर देगा. लेकिन जब तक नहीं होता तब तक के लिए ये सस्पेंसर हॉस्टोलिया जो हैं वो तैयार रहते हैं. एंड दे कीप ऑन सर्विंग देम, राइट, दे कीप ऑन सर्विंग देम टिल द टाइम द कॉटिलेडन्स आर नॉट प्रोड्यूस्ड, नॉट बिकमिंग फंक्शनेबल. ठीक है, जब तक ये फंक्शनेबल नहीं हो जाते. So this is a kind of the mono dicotyledon plant. Dicotyledon के अंदर है. Monocots में भी आप लोगों ने किया that of the grass. Grass का आप लोगों ने structure किया था monocots के अंदर. यहाँ पे root cell की वजह radical लिख दो, that is better because that is the main part of the root which has to grow, right? So that is also protected by the root cap, right? इस तरह से आप इसको show करिए. एंड ऑल्सो वन मोनोकॉट, ये हुआ हमारे पास डायकॉट प्लांट के बारे में. ये जो सारी डेवलपमेंट हुई है ये डायकॉट सीड की है. ठीक है, मोनोकॉट्स के केस में सिंगल कॉटिलेडन होता है. एंड दैट फॉर वी हैव ऑलरेडी स्टडीड द स्ट्रक्चर ऑफ अ मोनोकॉटिलेडनी एम्ब्रियो, मोनोकॉट एम्ब्रियो. ग्रास की एग्जाम्पल से हमने किया हुआ है. देयर इज जस्ट वन क्वेश्चन अराइजिंग फ्रॉम इट, व्हाट इज द नेम ऑफ द सिंगल मोनोकॉट, सिंगल कॉटिलेडन इन अ मोनोकॉट प्लांट. So the single cotyledon and monocot plant that is called as a scutellum. Okay, that's the name given to it, scutellum. Because आपको मैं फिर से बता रही हूँ, this is we are going to get the MCQs. Okay, we are not going to get the term one subjective paper. It is only an objective paper. So for the objective paper there is the things that is. अब जैसे अब ये वाला है, अब हमने तो इसको diagrammatic में आपको करवाया है हर बार. ठीक है, हर साल ये paper में question आता रहा है. Either on the development of the microspore or the development of the megaspore or this embryo. तीन सेट होते थे सब्जेक्टिव में, तीनों में एक एक क्वेश्चन ये पक्का आता था. ठीक है, लेकिन अब ये MCQs हैं, अब ये है ही ऑब्जेक्टिव है, अब ये सब्जेक्टिव है ही नहीं है, तो अब यहाँ पे कैसे आएगा क्वेश्चन. तो इसमें अब जो क्वेश्चन आना है वो हो सकता है आपको ये सीक्वेंस में पूछा जाए. ठीक है, हो सकता है आपको कि इससे पिछली स्टेज क्या है वो बताइए. ठीक है, देयर इज अ डिफरेंशिएशन ऑफ द एम्ब्रियो इनटू द हार्ट शेप एम्ब्रियो एंड व्हाट वाज इट फॉर्मड फ्रॉम विच स्टेज. सो इट वाज फॉर्मड फ्रॉम एन एडल्ट, इट वाज फॉर्मड फ्रॉम अ टू सेल प्रो एम्ब्रियो और अ ग्लोबुलर एम्ब्रियो और नन ऑफ दिस और समथिंग डिफरेंट, है ना. तो ये चीजें आपसे क्वेश्चन में पूछी जाएंगी इनके रिलेटेड. ठीक है, या हो सकता है कि नेम द स्ट्रक्चर विच इज प्रोड्यूस टू फेच आउट द नरिशमेंट फॉर द डेवलपिंग एम्ब्रियो, दैट इज अ सस्पेंसर एंड हॉस्टोलिया. ठीक है, व्हाट इज दिस स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड एज इन द डेवलपमेंट ऑफ द एम्ब्रियो, दैट इज कॉल्ड एज अ सस्पेंसर. मींस यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि आपको क्यों हम अभी भी ये रिवीजन जो है वो डायग्रामेटिक करवा रहे हैं बच्चे. दैट इज ओनली बिकॉज हियर वी डू हैव द कंडीशन कि हमें क्वेश्चन कहीं से भी कैसा भी आ सकता है. ठीक है, इवन दिस इज फॉर अस, इवन की फर्स्ट टाइम आपका पूरा पेपर एमसीक्यूज में आना है तो वी डोंट नो व्हाट द लेवल कैन इट बी. ठीक है, क्या लेवल तक वो रीच आउट करेगा. सो उसके लिए यू हैव टू प्रिपेयर ईच एंड एवरीथिंग, व्हाट कम्स बिफोर, व्हाट कम्स आफ्टर, एवरीथिंग इन द फॉर्म ऑफ एन, इन द फॉर्म ऑफ एन एनसीक्यू. ठीक है, सो दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एवरी वर्ड, एवरी लाइन यू हैव टू रीड फ्रॉम योर एनसीईआरटी एंड योर एनसीक्यू पेपर विल बी बेस्ड अपॉन योर एनसीईआरटी जेईई. ठीक है, सो दिस वॉज अबाउट द एम्ब्रियो एंड द फॉर्मेशन. द फर्स्ट
post fertilization change that takes place after the formation of the zygote, that is the formation of the embryo. Okay. Next to this embryo बनते ही जब ये ripening हो जाती है तो seeds तैयार हो जाएंगे. Ovules जो हैं वो seed में change हो जाते हैं, ripen होने के बाद convert हो जाते हैं. जो ovary है वो fruit बनाती है, ovary wall जो है वो fruit wall बनाती है. Plus embryo जो है जो seed के अंदर develop होएगा, that is there within the you can say in the place of the embryo sac. जो embryo sac में egg cell वगैरह थी, चीजें थी, वो सारी अभी खत्म हो चुकी हैं. एग सेल ट्रांसफॉर्म हो गया था जायगोट बनाने में, जायगोट ही ट्रांसफॉर्म हो गया पूरा एम्ब्रियो बनाने में. तो अब ये सारा कहाँ पे प्रेजेंट है, दैट इज विद इन द ओव्यूल, ठीक है, दैट इज द एम्ब्रियो सैक. एम्ब्रियो सैक नाम ही इसलिए दिया था क्योंकि वहां पे एम्ब्रियो ने बनना था, ठीक है. तो ये कंडीशन अभी तक हमने फुलफिल कर ली है. तो दिस इज द पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंज. आफ्टर दिस जब ये छोटी सी ओवरी एक बहुत बड़ा फ्रूट बना रही है, तो उसके बाद और क्या क्या पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस होंगी? There will be shedding up of the various whorls of the flower, sepals, petals, or even the androecium or the gynoecium के parts जो है वो सारे कईयों में खत्म हो जाते हैं, कईयों में रह जाते हैं. For example, in the maize cobs, those golden threads, they are the styles, ठीक है, वो style रह जाती है. Then in the tomatoes, you can see the sepals. Sepals होते हैं green color के, उसके ऊपर बने हुए. तो ये क्या है, दीज आर सम ऑफ द पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस. में कुछ एक में पार्ट्स जो है वो रह जाते हैं, कुछ प्लांट्स ऐसे होते हैं, बट बाकी सब में मैक्सिमम में पोस्ट फर्टिलाइजेशन होने पे जैसे ही एम्ब्रियो बनेगा, सीड बनेगा, डाइकॉट सीड तैयार है ये, जैसे ही ये बनेगा, फ्रूट बनेगा, सारे पार्ट्स ऑलमोस्ट यहाँ पे शेड ऑफ हो जाते हैं, ठीक है. एंड दे आर नाउ रेडी टू प्रोड्यूस अ न्यू प्लांट. तो ये सीड जो है ये वायबल रहते हैं फॉर देयर पर्टिकुलर टाइम पीरियड लेंथ. जो आप लोगों ने फर्स्ट चैप्टर से पढ़ा था, फर्स्ट चैप्टर में हमने देखा कि देयर इज सर्टन ऑफ द प्लांट्स जिनकी वायबिलिटी जो है वो बहुत लॉन्ग रहती है, बहुत समय तक रहती है, बट सम ऑफ देम आल्सो हैव इट ओनली फॉर द वीक्स. सो डिपेंड्स अपॉन, इट वेरीज फ्रॉम द प्लांट टू प्लांट कि इनकी वायबिलिटी कितनी रहेगी, ठीक है. सो दिस इज अबाउट द पोस्ट फर्टिलाइजेशन चेंजेस एज वेल एज द एम्ब्रियो फॉर्मेशन फ्रॉम द जायगोट. नाउ बिफोर आस्किंग द क्वेश्चंस फ्रॉम द प्रीवियस टॉपिक्स, आई वुड लाइक टू शेयर वन वीडियो अगेन. That is not an animated kind of a video, जैसे हमने पहले अभी तक देखी है. But yes, that explains the stages, the cell divisions properly. If you want to have a look on that, you can just wait for a minute. I'll share that video for you. Anji, is this visible? Is it visible, Samriddhi? Samriddhi, is it visible? Yashika? Okay. The voice is audible or it is quite less, I guess. The voice is very less. Just wait a minute. Just wait for a second. The voice itself is very low. I have completed. You can just have a look on this and side by side I will describe you, right? This is a cell division that which is taking place in the zygote leading to the apical cell or terminal, jo maine likha. And a basal cell. This is only where we told you, just अभी मैंने आपको भी बताया कि जो apical cell या terminal cell है that undergoes the further divisions forming the proembryo. इसीलिए यहाँ पे भी हमने अपनी जो बोर्ड पे भी लिखा था तो बेसल सेल ऊपर लिखा, क्योंकि ये बेसल सेल जो है उसने आगे सस्पेंसर और स्टोरिया बनाना है. मेन इज द टर्मिनल सेल और द एपिकल सेल विच इज गोइंग टू फॉर्म द टू सेल प्रो एम्ब्रियो एंड फर्दर द एम्ब्रियो स्टेजेस, राइट.
This ground meristem is the undifferentiated mass of the cells that which will be further forming the plumule as well as the cotyledon parts, right? और ये जो ब्लू कलर का बीच में नजर आ रहा है दैट विल बी डिफरेंशिएटिंग फॉर्मिंग द रूट ओके रूट सेल्स दिस इज द हार्ट स्टेज ये सेंटर ऑफ द हार्ट में प्लिम्यूल डिफरेंशिएट होगा The hypophysis is the one which is going to form the structure of the root cells adding to the root and this is the torpedo stage ye dekho heart mein invagination thoda andar ki taraf ho gaya and forming the torpedo stage then finally maturation and you can locate the red cells plumule wale dekho red cells bhi nazar aa rahe hain radical wale blue bhi nazar aa rahe hain and the two elongated cotyledons okay so these are the parts of the embryo as well as the various you can say developmental structures right torpedo that comes after the heart shaped structure jahan pe invagination thoda zyada ho jata hai aur ye bilkul close ho jati hai cotyledons theek hai kyunki final structure ye wala and even yahan pe jo mark kiya tha unhone red color ke cells they always marked it at this tip है ना दैट इज द टिप ऑफ दिस बिटवीन द टू कॉटिलेडन्स तो यहाँ पे ही प्रेजेंट है इनिशियली भी और फाइनली भी है ना फाइनली ऑल्सो वी आर मार्किंग दिस पॉइंट इज जस्ट नेक्स्ट टू दिस बेंट ऑफ द कॉटिलेडन्स सो दिस वे एंड टॉर्पिडो स्टिल आई एम सेइंग इट अगेन एंड अगेन बिकॉज इफ इन केस यू गेट द क्वेश्चन ऑफ द टॉर्पिडो स्टेज एज वेल लाइक मेच्योर कहाँ से बनता है ना एडल्ट के पहले वाली स्टेज कौन सी है एंड इफ इट इज रिटन हार्ट शेप टॉर्पिडो शेप ग्लोबुलर और टॉर्पिडो और हार्ट शेप एम्ब्रियो तीनों लिखे हैं देन यू विल बी सिलेक्टिंग द टॉर्पिडो ओके टॉर्पिडो कम्स इन बिटवीन हेयर दैट इज हार्ट से बाद और मेच्योर से पहले ठीक है लेकिन अगर टॉर्पिडो मेंशन नहीं है मेच्योर एडल्ट मेच्योर या एडल्ट एम्ब्रियो या मेच्योर एम्ब्रियो कहाँ से बना है एंड द ऑप्शन डू नॉट हैव द टॉर्पिडो इट हैज द हार्ट शेप ग्लोबुलर एंड टू सेल प्रो एम्ब्रियो देन योर करेक्ट आंसर विल बी हार्ट शेप But in the presence of torpedo, you will mark torpedo. ठीक है, what is the next stage after the heart shape embryo? तो उसके बीच में भी आपको अगर दिया है torpedo, then you will mark. एक line mark है, लिख लो. Just in case you get to have the MCQ in that form. Otherwise, your NCERTs they are only dealing with the three stages of the embryo development. That is a two-celled pro-embryo के बाद globular, heart shape and mature. तीन. नहीं तो होती है चार. Globular, heart shape, torpedo and adult. ठीक है अब यहाँ पे तो आपको ये डायग्राम में वीडियो में तो आपको ये भी शो करी हुई थी दैट इज ऑफ द ट्रायंगुलर है ना तो ट्रायंगुलर इज नॉट हैविंग एनी पर्टिकुलर नेम ट्रायंगुलर के लिए अलग से नाम नहीं दिया इट इज ओनली द यू कैन से शेप दैट हैज बीन ट्रांसफॉर्म्ड ग्लोबुलर से पहले वो राउंडेड था फिर वो थोड़ा फ्लैटन हो जाता है इस तरह से स्ट्रक्चर बना लेता है क्योंकि फ्लैटन होगा तो ही बेंट बीच में बनेगा तो हार्ट शेप बनेगा फिर और बेंट हो जाएगा तो वो टॉर्पिड हो जाएगा फाइनल बेंडिंग हो जाएगी तो वो फाइनल कॉटिलेडन्स तैयार कर लो ठीक है सो दिस वॉज अबाउट द एम्ब्रियो फॉर्मेशन नाउ कमिंग टू द क्वेश्चन आंसर्स ऑफ द रिलेटेड टॉपिक्स येस्टरडे टॉपिक्स जो हमने कल पढ़े अबाउट डबल फर्टिलाइजेशन एंड पॉलिनेशन एंडोस्पर्म फॉर्मेशन उनके क्वेश्चंस सो स्टार्टिंग विद दोज़